हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल और मैं हूं दीपा। आज हम बनाएंगे चीज़ गार्लिक टोस्ट, आप ब्रेड भी कह सकते हैं, जो कि बहुत टेस्टी होती है और बहुत कम टाइम में बन जाती है। लगभग 5-7 मिनट में ही बन जाती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 4 स्लाइसेस ब्रेड लिया है, जो कि वाइट ब्रेड है। आप चाहे तो ब्राउन ब्रेड भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो फिर यहाँ पे हमने लिए हैं बटर, मेल्टेड बटर, ग्रेटेड किया हुआ चीज़ लिए हैं, थोड़े से अरेगानो, फाइनली चॉप्ड कोरिएंडर लिए हैं, ग्रेटेड किया हुआ गार्लिक लिए हैं और थोड़ी सी ग्रीन चिली और थोड़ी सी चिली फ्लेक्स। नमक थोड़ी सी ज़रूरत पड़ेगी और ये बटर फ्राई करने के लिए। सबसे पहले हमें मेल्टेड बटर में गार्लिक को मिला के अच्छे से मिक्स कर देना है। इसी तरह से आप देख सकते हैं। तो एक ब्रेड स्लाइस लेके उसके ऊपर गार्लिक बटर जो रखे हैं उसको अच्छे से इवनली कोट कर देना है चारों तरफ से। इसी तरह से आप देख सकते हैं। फिर इसमें जाएगी थोड़ी सी चीज, इसी तरह से डालना है। ग्रीन चिल्ली, आप अगर बच्चे के लिए तो बना रहे हैं तो ग्रीन चिल्ली को अवॉइड कर सकते हैं। थोड़ी सी रेड चिल्ली, थोड़ी सी धनिया का पत्ता और फिर से थोड़ी सी ग्रेटेड की हुई चीज और पिंच ऑफ अरेगानो डालेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, अवॉइड कर सकते हैं। दूसरा ब्रेड की इसी तरह से हम प्रिपेयर कर लेंगे। आपको चाहे तो यहाँ पे थोड़ी सी नमक छिड़क सकते हैं आप। थ्रू आउट द प्रोसेस याद रहे हमें गैस फ्लेम को लो ही रखना है, वरना ब्रेड जल जाएंगे, अच्छे नहीं बनेंगे। पैन जब गर्म हो जाए इसमें थोड़ी सी बटर डाल के उसे मेल्ट होने दें। तो मेल्टेड बटर के ऊपर हम प्रिपेयर किया हुआ स्लाइस ब्रेड ऐसे ही डालना है ताकि वो नीचे वाला हिस्सा अच्छे से सीख जाए। ऐसे ही आप चाहें तो यहाँ बटर डाल सकते हैं थोड़ी ज़्यादा, लेकिन सेहत के लिए अच्छी नहीं होती। इसको कुक होने देंगे लो फ्लेम में ही 3 से 4 मिनट तक कवर कर देंगे। चेक करते हैं लीड को ओपन करके हमारा टोस्ट रेडी हुआ है कि नहीं। जो चीज़ है वो अच्छे से मेल्टेड नहीं हुआ है और अभी थोड़ी और देर इसको कुक करते हैं। 2 मिनट के बाद लीड को ओपन करके चेक करते हैं। आप देख सकते हैं हमारा जो चीज़ है वो अच्छे से मेल्ट हो गई है। अब इसको हम सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं। इसको गरम गरम खाए टी के साथ बहुत अच्छी लगती है, या बच्चों को भी बोलना पड़ता है कि खाओ खाओ करके, वो भी उनको अच्छा लगता है एक्चुअली। तो इसी तरह से और 2 ब्रेड स्लाइसेस को सेक ले, थोड़ी सी बटर डाल के। मैंने यहाँ पे सेकेंड स्लाइस जो है उसमें चिली और रेड चिली नहीं डाला है, वो बेबी के लिए बना रहे हैं इसीलिए। आप देख सकते हैं इसमें डाला है, लेकिन जो सेकेंड स्लाइस है उसमें नहीं डाला। थोड़ी सी धनिया पत्ता सिर्फ डाला और चीज़ अरेगानो, इसको कवर करके उसी सेम प्रोसेस में ही कुक कर देना है। तो हमारा चीज़ी गार्लिक ब्रेड रेडी हो चुकी है। वो जितना सुंदर दिख रहा है दिखने में, खाने में भी उतनी स्वादिष्ट लगती है। घर में बनाइए, कैसी लगती है मेरे साथ अपनी एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए। अगर आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि अगले वीडियो आप सब पहले देख सकें। थैंक यू वेरी मच, टेक केयर, बाय बाय। जल्द मिलते हैं और एक न्यू रेसिपी के साथ।